मुरादाबाद विकास प्राधिकरण में कार्यरत कर्मचारियों ने वर्षों से लंबित दो प्रमुख समस्याओं को लेकर प्राधिकरण कार्यालय में जोरदार ढंग से अपनी आवाज उठाई। इस संदर्भ में प्राधिकरण कर्मचारी संयुक्त संगठन की एक अहम बैठक आयोजित की गई, जिसकी अध्यक्षता संगठन के अध्यक्ष संजय कुमार सत्संगी ने की। बैठक में महामंत्री विजय कुमार दुबे सहित अनेक पदाधिकारी और कर्मचारी मौजूद रहे। बैठक में प्रमुख रूप से दो मांगों पर जोर दिया गया। पहली मांग दैनिक वेतन भोगी कर्मचारियों को न्यूनतम वेतनमान और महंगाई भत्ता देने की है। संगठन ने बताया कि लखनऊ और मेरठ जैसे अन्य प्राधिकरणों में यह सुविधा पहले से लागू है, जबकि मुरादाबाद में अभी तक कर्मचारी इससे वंचित हैं। संगठन ने मांग की कि आगामी बोर्ड बैठक में इस पर प्रस्ताव लाकर सुविधा को तत्काल लागू किया जाए। दूसरी प्रमुख मांग मृतक आश्रितों को उनकी शैक्षिक योग्यता के अनुसार पद पर नियुक्त करने की है। संगठन ने उदाहरण देते हुए कहा कि स्वर्गीय सुरांश खन्ना की इंटरमीडिएट उत्तीर्ण पुत्री को लिपिक पद के बजाय चतुर्थ श्रेणी पद पर नियुक्त करने की संस्तुति की गई है, जो शासन आदेशों के विपरीत है। इसी तरह स्वर्गीय ओम प्रकाश के आश्रित पुत्र को भी योग्यता के अनुसार उचित पद पर नियुक्त करने की मांग की गई है। संगठन ने चेतावनी दी कि यदि इन मांगों का शीघ्र समाधान नहीं हुआ तो कर्मचारी शांतिपूर्ण आंदोलन के लिए बाध्य होंगे। साथ ही उन्होंने उम्मीद जताई कि उच्च अधिकारी जल्द निर्णय लेकर न्यायोचित समाधान सुनिश्चित करेंगे। अधिष्ठान प्रभारी के रूप में कार्यरत मुख्य लेखाधिकारी महोदय द्वारा कर्मचारियों का उत्पीड़न करना, कर्मचारियों से अहंकारी की तरह बात करना, ये सब नहीं चलेगा। अगर इस प्रकार की प्रवृत्ति उनके पास रही तो कर्मचारी संगठन उनका पुरजोर विरोध करेगा और उनके खिलाफ आंदोलन करने के बाध्य हो जाएगा और तब तक आंदोलन करता रहेगा जब तक वो प्राधिकरण से बाहर नहीं निकलेगा। इन्हीं शब्दों के साथ मैं चाहता हूं कि कर्मचारियों की लंबी समस्याएं हैं, उन कर्मचारी समस्याओं को हम लोग मिल बैठकर बात करें। और रही न्यूनतम वेतनमान की और महंगाई भत्ते की बात, महंगाई भत्ते की बात हम लोग बोर्ड की बैठक में प्रस्ताव ले जाने का बनवाने का प्रयास करेंगे और महंगाई भत्ता लगाने के लिए पूरी तरीके से आपके साथ हम एक नया ज्ञापन तैयार करेंगे, जिसमें मात्र दो ही बिंदु होंगे। एक बिंदु होगा लंबे समय से चले आ रहे दैनिक वेतन कर्मचारियों की न्यूनतम वेतनमान और महंगाई भत्ता अवश्य लग जाए, जैसे अन्य विकास प्राधिकरणों में लगा हुआ है। पहली मांग हमारी ये होगी। और दूसरी बात मांग ये होगी कि मृतक आश्रित को शैक्षिक योग्यता के आधार पर नियुक्ति कराए जाने का प्रयास किया जाएगा और जिसके साथ जोर जबरदस्ती करके एफिडेविट ले लिया गया है, उस एफिडेविट को नकारा करते हुए उसको दोबारा एक एफिडेविट दिया जाएगा कि हमसे जोर जबरदस्ती फाइनेंस कंट्रोलर द्वारा, जयप्रकाश द्वारा मुझसे जबरदस्ती लिखवाया गया है। ये भी मैं साथियों से पुनः आग्रह करता हूं कि आप लोग अपनी एकजुटता बनाए रखें।